दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल के स्पीकर का आवाज़ बहुत ही कम आता है, आपका फ़ोन पुराना हो गया है, आपके फ़ोन में ना जो स्पीकर डाला हुआ है वो अब ख़राब हो चुका है और आप यहाँ पे ना अपने फ़ोन के स्पीकर को बदलवाने का सोच रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों जब भी आप किसी से कॉल पे बात करते हैं तो कॉल पे बात करने के समय यहाँ से जो आवाज़ निकलता है वो भी बहुत ही कम आता है। जब भी आप YouTube पे कोई भी वीडियो देखते हो या कोई भी मूवी हो या कोई भी सॉन्ग सुनते हो तो वहाँ पे ना आपको ये लगता है कि हमारे फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ ना बहुत ही कम आ रहा है। आपको ये भी लगता है कि मेरा फ़ोन पुराना हो चुका है, अब मेरे फ़ोन में नया स्पीकर डालना चाहिए। तो दोस्तों आप ना इस वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखते रहिए, क्योंकि आपको अपने फ़ोन में ना नया स्पीकर डलवाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको अपने फ़ोन में ना दो सेटिंग को चेंज करने की ज़रूरत है। जी हाँ, चाहे आपके पास सैमसंग का फ़ोन हो, वीवो का फ़ोन हो, रेडमी का फ़ोन हो, ओप्पो का फ़ोन हो, दुनिया की किसी भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो दोस्तों, जो मैं दो सेटिंग बताने जा रहा हूँ, इन दो सेटिंग को चेंज करने के बाद आपके मोबाइल के स्पीकर का आवाज़ यहाँ पे बढ़ जाएगा। साथ ही दोस्तों जब भी आप किसी से कॉल पे बात करते हैं तो कॉल पे बात करने वाला स्पीकर का आवाज़ भी यहाँ पे ना इंक्रीज हो जाएगा, बूस्ट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को दबा के लाइक कर देना है और इस वीडियो को आगे तक बारीकी से देखना है। आप चले गाइस बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहला सेटिंग मैं बताने जा रहा हूँ जो सभी स्मार्टफोन में करना है, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में ना छोटा सा नाना सा एक ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। देन उस एप्लीकेशन को यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने दोस्तों ओपन कर लेना है। ओपन करते ही दोस्तों ये एप्लीकेशन का इंटरफेस नीचे से कुछ इस तरह का आएगा। अब दोस्तों मैं सबसे पहले बता दूं कि ये एप्लीकेशन ना किसी भी एप्लीकेशन के अंदर में ना ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे ना सबसे पहले इन सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको इस सेटिंग पे चले जाना है और इस सेटिंग पे जाने दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, जिस पे आपको क्लिक करना है, जो कि पहले से ना 10% पे सेट रहेगा, ठीक है। अब आप अपने हिसाब से बजा बजा के देखिएगा कि हमारे फ़ोन में कितना स्पीकर का आवाज़ कम हो गया है। जैसे कि दोस्तों मेरे फ़ोन में ना 60% से ऊपर अगर यहाँ पे हम डाल देते हैं, 70 डाल देते हैं, तो यहाँ पे ना बहुत ही ज़्यादा लाउड हो जाता है, ठीक है। स्पीकर ख़राब है फिर भी आवाज़ बहुत ज़्यादा हो जाता है, अच्छा आवाज़ सुनाई देता है। तो आप अपने हिसाब से फ़ोन के आवाज़ के हिसाब से देख देख के आप इसको बढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं, ठीक है। देन इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ये आवाज़ बूस्ट करना है। दोस्तों आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आने का दोस्तों एक सेटिंग आपको और करना है। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बूस्ट है ना, बूस्ट ये आप एक यहाँ पे ना किसी भी जगह पे सेट करके रख लीजिए। जैसे कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे इतना पर हम सेट करके रख देते हैं, ठीक है। देन बैक करते हैं। अब गाइस यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन से हम कुछ भी करेंगे और वहाँ पे लगेगा कि हमारा फ़ोन का आवाज़ कम आ रहा है तो हम नोटिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर है नहीं, यहाँ पे इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे इसको हम यहाँ से बढ़ा घटा सकते हैं। तो ये पहला नंबर का सेटिंग था जो कि आपको सभी स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। बस आपको ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से। दोस्तों अब मैं आपको सेकेंड नंबर का सेटिंग बता रहा हूँ। ये ना हर किसी के फ़ोन में देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन को स्लाइड करना है और ये दोस्तों देख सकते हैं साउंड वाला जो सेटिंग है ना सभी के फ़ोन में दिया हुआ रहता है। या दोस्तों अगर आप ये सेटिंग नहीं देख रहे हैं तो आपको वॉल्यूम अप और डाउन करने का सेटिंग देखने को मिल जाएगा। तो आप वॉल्यूम को अप या डाउन कीजिएगा तो ये आएगा ऊपर से ही, यहाँ पे नोटिफिकेशन की तरफ से यहाँ पे ये आएगा। तो आपको यहाँ पे इस थ्री लाइन पे टच करना है। देन आपको क्या करना है, सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने का दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम लिखा हुआ है, वॉल्यूम का आगे थ्री लाइन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है मीडिया वॉल्यूम लिमिट, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अपने आवाज़ को फुल किए हुए हैं, फुल कर दिए हुए हैं, फिर भी यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम लिमिट का ऑप्शन आ रहा है। तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा ना तो ये सेटिंग ऑफ रहता है। कंपनी की तरफ से ये सेटिंग ऑफ करके देता है, ठीक है, क्योंकि शुरू में आवाज़ अच्छा रहता है। लेकिन अगर आपका फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ साझा दोस्तों बात करते हैं उसका आवाज़ कम हो गया है तो अब आपको इसको ऑन करने की जरूरत है। ऑन कर दीजिए। देन यहाँ पे लिखा हुआ कस्टम वॉल्यूम लिमिट, जबकि आप यहाँ पे फुल किए हुए हैं और यहाँ पे बढ़ाने का ऑप्शन अभी भी आया हुआ है। तो आप इसको यहाँ से
फुल कर दीजिए। तो ये 2 सेटिंग मैं आपको बताया हूँ। इन दोनों सेटिंग से दोस्तों अगर आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन है तो आप ये अपने स्पीकर की आवाज़ को यहाँ पे ना 7 से यहाँ पे 100%, 70%, 80% तक वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं। जैसा ऐसा लगेगा आप दोस्तों गाना बजाइएगा, फिल्म देखिए तो लगेगा कि डीजे की तरह मेरा फ़ोन की स्पीकर बज रहा है। तो आई होप दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा।